बहुत बार ऐसा होता है कि आप कहीं मार्केट में होते हैं और जब आप गाड़ी बंद करते हैं और फिर दोबारा से चालू करते हैं तो आपकी गाड़ी चालू नहीं होती और आप अचानक से डर जाते कि मेरी गाड़ी चालू क्यों नहीं हो रही है। फिर आपको कुछ समझ में नहीं आता है, बार बार आप अपने चाबी को घुमाते हैं, चालू नहीं होती, चालू नहीं होती, घबरा जाते हैं। यहाँ पे घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी गाड़ी सीएनजी है तो आपको सबसे पहले गाड़ी से बाहर निकल के आपके फ्यूल लिट को चेक करना है कि वो लगा है कि नहीं। कभी कभी वो खुला रह जाता है, उसके कारण से गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। ये देखो, मेरा ये फ्यूल लिट खुला हुआ था, ये मैंने अब इसे बंद किया और अब चाबी लगाते हैं और अब चालू करके देखते हैं। अब देखिए मेरी गाड़ी चालू। ऑल सीएनजी गाड़ी का ये एक सेफ्टी फीचर है।